बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के करम फजल और शुक्र के साथ आज का व्लॉग शुरू करते हैं, तो चलिए मेरे साथ। तो दोस्तों, मैंने आपको पिछले व्लॉग में भी बताया था कि अभी तक हमने कोई डिसाइड नहीं किया कि हम क्या चीज़ काश्त करेंगे। अभी कटाई हुई है गंदम की, तो अब हमने फाइनल डिसाइड कर लिया है। तो हमने सेलेक्ट किया तिल को, क्योंकि तिल को पानी भी नहीं लगता और वैसे भी इसके अखराजात बहुत कम होते हैं और इसमें लॉस के चांस भी नहीं होते। तो आइए किस तरह हम तिल काश्त करते हैं। ये ट्रैक्टर रोटावेटर लेकर खेतों में दाखिल हो चुका है। तकरीबन 3 दिन पहले पानी लगाया था। अभी ज़मीन काफ़ी नरम हुई पड़ी है, आप देख सकते हो। ट्रैक्टर को चलाने की थोड़ी सी मैंने भी ट्राई की है, बड़े अरसे के बाद पहली दफ़ा चला रहा हूँ। तकरीबन 3 साल बाद चलाने की कोशिश कर रहा हूँ। इस भाई ने तो कमाल ही कर दी है, बहुत सारे एक्शन करके दिखाए हैं ड्राइविंग के दौरान इस बंदे ने। अभी ये भाई बहुत सारे एक्शन दिखाने वाले हैं, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इस बंदे ने तो वीडियो को 4 चांद लगा दिए हैं, बहुत सारे एक्शन करके दिखाए हैं। मैं खुद हैरान रह गया हूँ, क्या ऐसा भी हो सकता है। अभी रोटावेटर मुकम्मल हो चुका है और अब तैयारी कर रहे हैं बीज डालने की। अभी ये कौवा आकर हमारे करीब बैठ गया है और देख रहा है कि मेरे खाने की कोई चीज़ इधर है या नहीं। शायद ये भूल रहा है, क्योंकि हमारे पास ऐसी कोई चीज़ भी नहीं है जिसको ये खाएगा। उम्मीद है कि आप लोगों को आज का व्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा, और अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा है
तो वीडियो को लाइक और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके और आप तक हमारी वीडियो पहुंच सके। और साथ ही अगले व्लॉग तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।